हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग। उम्मीद करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे। तो दोस्तों आज हम 5200 और 3055 एम्पलीफायर का कंपैरिजन करने वाले हैं कि किसकी साउंड क्वालिटी और बेस बढ़िया आने वाला है। ठीक है दोस्तों, हम 12 इंच बॉक्स के साथ टेस्टिंग करेंगे। तो चलिए आप लोगों को साउंड दिखाते हैं, फिर टेस्टिंग करते हैं। तो दोस्तों ये रहा हमारा 12 इंच साउंड। इसकी काफी सारी वीडियो हमारे चैनल पर जा चुकी है, तो आप लोग टेस्टिंग देख सकते हैं। तो इसी के साथ हम कंपैरिजन करने वाले हैं 3055 और 5200 एम्पलीफायर के साथ। ठीक है दोस्तों, किसकी साउंड क्वालिटी किसकी बढ़िया आती है ये टेस्ट करेंगे। दोस्तों वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। दोस्तों आप लोग देख ले तो चैनल सब्सक्राइब नहीं करते दोस्तों, चैनल सब्सक्राइब कर दिया करो। तो चलिए टेस्ट करते हैं। तो दोस्तों ये रही हमारी 3055 एम्पलीफायर, इसी से टेस्टिंग करने जा रहे हैं। ठीक है दोस्तों, म्यूजिक चालू करते हैं। तो दोस्तों अब आप लोगों को एक डीजे का सॉन्ग सुनाते हैं। ठीक है, तुमसे प्यार है कि तुमसे प्यार है, इन प्यारी बातों में अनजाना इकरार है। कहो ना प्यार है, कहो ना प्यार है, कहा ना प्यार है, कहा ना प्यार प्यार जहां में होता नहीं, फिर बोलो क्या होता। प्यार जहां में होता नहीं, फिर बोलो क्या होता। दुनिया में दिल कोई कभी न धड़का होता, धड़का दिल आया में ये प्यार का इजहार। कहो ना प्यार है, कहा ना प्यार है, कहा ना प्यार है। दो प्रेमी दो पागल क्या करते हैं बोलो। मुझसे क्या पूछते हो, अपने दिल को टटोलो। मालूम है हमको तुम्हें इस बात का इंतजार है। कहो ना प्यार है। तो दोस्तों अब करते हैं 5200 एम्पलीफायर की टेस्टिंग। 3055 की हो चुकी है। ठीक है दोस्तों, कमेंट में जरूर बताना किसकी साउंड क्वालिटी और बेस बढ़िया आ रहा था। ठीक है दोस्तों, और हेडफोन जरूर लगा लेना। तो दोस्तों ये रही हमारी 5200 एम्पलीफायर, ये देखिए दोस्तों। ठीक है, इसकी टेस्टिंग करेंगे अब। म्यूजिक चालू करते हैं, आप लोग हेडफोन जरूर लगा लेना।
All the scars left behind. Around the world, now we're shining. Rise to the darkness into the light. Broken people reach the mind. All the scars left behind. Around the world, now we're shining. Rise to the darkness into the light. तो दोस्तों अब आप लोगों को एक डीजे सॉन्ग फिर सुनाते हैं, ठीक है, बाउंस एंड के साथ। तो दोस्तों वीडियो को लाइक कर देना, चैनल सब्सक्राइब जरूर कर देना दोस्तों। देखिए आप लोगों के लिए कितनी मेहनत करते हैं आप लोग, ठीक है दोस्तों। चैनल सब्सक्राइब जरूर कर देना आप लोग। म्यूजिक चालू करते हैं। Exclusive AMJ Saura. हाँ तुमसे प्यार है कि तुमसे प्यार है, इन प्यारी बातों में अनजाना इकरार है। कहो ना प्यार है, कहो ना प्यार है। प्यार जहां में होता नहीं, फिर बोलो क्या होता। दुनिया में दिल कोई कभी न धड़का होता, धड़का है दिल आया दिल, ये प्यार का इजहार है। कहो ना प्यार है, कहो ना प्यार है। तो दोस्तों आप लोगों को हमारी टेस्टिंग कैसी लगी, 3055 और बाउंस एम्पलीफायर की टेस्टिंग कैसी लगी, आप लोग कमेंट में जरूर बताना। और हमारी धमाकेदार टेस्टिंग कैसी लगी, बढ़िया बेस किसमें आ रहा था, ये भी जरूर बताना दोस्तों, ठीक है। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना, ठीक है दोस्तों।